तो आज हम आ गए हैं ये डिप स्टील करना है। ये मैं हूँ, ये मेरा मिनी टूल है। और इसमें प्रॉब्लम यह आ रही है कि इसमें फैन मोटर की है नहीं चलती, इस वजह से हमने कूलिंग कम आ रही है। तो अभी हम इसमें नई मोटर को इसको